नमस्कार, मैं डॉक्टर हर्ष गोयल हूँ और आज मैं आपके साथ कफ़ की 7 बहुत इम्पॉर्टेंट टॉप की मेडिसिन्स के बारे में बात करूँगी। अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और ये वीडियो मेरा आप एंड तक देखें क्योंकि इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट मेडिसिन्स मैं बताऊँगी आपको। और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक का बटन दबा दें और कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी कर सकते हैं। कफ एक्यूट भी हो सकता है और क्रॉनिक भी हो सकता है। एक्यूट कफ 2 से 3 हफ्ते तक रहता है या फिर धीरे धीरे कम होता चला जाता है। और जो क्रॉनिक कफ होता है, अगर ये कफ 8 हफ्ते से ज़्यादा दिन तक रह जाता है तब ये क्रॉनिक कफ होता है। कफ किसी भी वजह से हो सकता है, लेकिन जो मोस्ट कॉमन कॉजेज़ होते हैं उसके कॉमन कोल्ड और फ्लू होते हैं। इसमें ड्राई कफ भी हो सकता है और वेट कफ भी हो सकता है। ड्राई कफ में बलगम निकलना, जो फ्लेम होता है, वो बहुत मुश्किल से निकलता है या बिल्कुल नहीं निकलता। और वेट कफ में बलगम तो होता है पर कभी तो आसानी से निकलता है और कभी वो मुश्किल होती है उसको निकालने में। फीवर भी हो सकता है, चेस्ट में पेन भी हो सकता है और बहुत से रीज़न्स होते हैं इसके कफ होने के, जैसे अस्थमा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस, साइनोसाइटिस, एलर्जी, मेडिसिन से एलर्जी हो जाती है कई बार, तो और भी बहुत से रीज़न्स हो सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको जो होम्योपैथिक की मेडिसिन्स बताऊंगी और वो अगर आप सिम्टम्स मैच करके उनको ले लेंगे तो आपकी खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी, चाहे वजह कुछ भी हो, लेकिन सिम्टम्स आप मैच करिए उसके और उसके अकॉर्डिंगली आप मेडिसिन्स ले लीजिए। और ये आप मेडिसिन्स अपने किट में हमेशा रखें, जब भी आपको ज़रूरत पड़े तब आप इसको ले लेंगे तो ये आपको बहुत आराम देंगी। नंबर 1 मेडिसिन है एकोनाइट 30। इसमें क्या है, इसके सिम्टम्स, सडनली आपको कफ शुरू हो जाता है, गले में खराश हो जाती है, ड्राई कोल्ड वेदर में हो जाता है, ठंडा पानी पीने से हो जाता है, रात को आपको उठना पड़ता है, इतना कफ होता है कि आपको उठना पड़ता है, बहुत रेस्टलेसनेस, स्नीजिंग, सोर थ्रोट, फीवर हो जाता है। और ये मेडिसिन आपको जितनी जल्दी आप ले सकते हैं, जैसे ही सिम्टम्स डेवलप होते हैं, अगर उस टाइम में ले लेंगे तो ये बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। एकोनाइट 30 को दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम, आप थोड़े से पानी में इसकी 2 ड्रॉप्स डाल करके आप इसको 3 दिन तक ले लेंगे तो इससे ये ठीक हो जाएगा। मेडिसिन नंबर 2 है हिपरसल्फ 30। इसका कफ वेट होता है, उसमें बलगम होता है और बलगम पीले रंग का होता है और इसको खांसने में, निकालने में बहुत मुश्किल होती है। गले में दर्द होता है, बॉयल्स से हो जाते हैं। इसका पेशेंट एस्मेटिक भी हो सकता है और जो इसका पेशेंट होता है वो अपने आप को सिर से लेके पैर तक कवर करके रखने की कोशिश करता है। इसमें म्यूकस को बाहर निकालने में बहुत कठिनाई, मुश्किल होती है। अगर इस तरह के सिम्टम्स हैं तो हिपरसल्फ 30 दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम, 2-2 ड्रॉप्स इसकी थोड़े से पानी में, 1/4 कप पानी में डाल करके 1 वीक तक आप ले लेंगे तो इससे ये ठीक हो जाएगा। मेडिसिन नंबर 3 है एंटिमटार्ट 30। इसका कफ बहुत लाउड होता है, रैटलिंग होती है। जब आप ऐसे इसके पेशेंट को देखोगे तो सामने आपको सुनाई देगा, गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ होती है, उसको सांस लेने में बहुत मुश्किल होती है। जो कफ है उसको बाहर निकालने में बहुत मुश्किल होती है। उसको लेटे लेटे अगर खांसी आ गई तो उसको बैठना पड़ता है, इतना मुश्किल होता है। और वो पेशेंट, वैसे तो उसको ठंड लगती है लेकिन फिर भी वो ठंडे रूम में रहना चाहता है। अगर ऐसे सिम्टम्स हैं तो एंटिमटार्ट 30 दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम आप ले लीजिए, 2-2 ड्रॉप्स इसकी थोड़े से पानी में डाल करके, और जब तक आपके सिम्टम्स हैं तब तक आप इसको लेते रहिए तो फिर ये आपका जल्दी ठीक हो जाएगा। नंबर 4 मेडिसिन है ब्रायनिया 30।
फ्रॉम विंटर टू समर जब होता है, उस टाइम में जब ड्राई होता है वेदर, हॉट होता है, उस टाइम में इसकी खांसी होती है, ड्राई कफ होता है। इसके पेशेंट को मूवमेंट से बहुत तकलीफ़ होती है, वो हिलना नहीं चाहता, उसको आराम मिलता है लेटे रहने से। और पानी बहुत पीता है, थोड़ी थोड़ी देर में नहीं, थोड़ी ज़्यादा देर में, लेकिन पीता रहता है वो पानी। और इनहेल करने में, उसको सांस को अंदर लेने में बहुत तकलीफ़ होती है। उसको एक खांसी इतनी सीवियर होती है कि उसको वो हाथ से अपने पेट को, सिर को और चेस्ट को पकड़ता है, क्योंकि उसको इतना पेन होता है खांसते खांसते। और वो अपने आप को कोशिश करता है कि मैं मूव ना करूं ज़रा सा भी। गले में टिकलिंग भी होती है उसको। अगर इस तरह के सिम्टम्स हैं तो ब्रायनिया 30 दिन में 3 बार 2-2 ड्रॉप्स इसकी थोड़े से पानी में डाल करके ले लेंगे तो इसको 4 दिन तक ले लीजिए, उससे ये ठीक हो जाएगा। नंबर 5 मेडिसिन है इपिकॉक 30। जो इसका कफ होता है उसे पेशेंट खांसते खांसते उसको नौशिया या वॉमिटिंग होनी शुरू हो जाती है। उसको ऐसा लगता है गले में कुछ अटक गया और वो उसको वॉमिट कर देगा। कभी कभी ब्लड भी आ जाता है म्यूकस में। बहुत सलाइवा आता है लेकिन प्यास नहीं होती है उसको। और ह्यूमिड वेदर में ज़्यादा होता है, ये चेंज ऑफ वेदर में होता है। ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। जब उनको खांसते खांसते वॉमिटिंग हो जाती है तो उस टाइम में इस मेडिसिन को दे सकते हैं। इपिकॉक 30 दिन में 3 बार 1/4 कप पानी में डाल करके 4 दिन तक अगर आप दे देंगे तो उससे ये ठीक हो जाएगा। नंबर 6 मेडिसिन है कालीबाइक्रोम। इसका कफ मेटेलिक ब्रासी होता है, हैकिंग कफ होता है, और इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट इसका एक सिम्टम होता है। इसका म्यूकस स्ट्रिंगी, स्टिकी, रोपी म्यूकस होता है। जब आप थूकते हैं उसको तो वो थूकना बहुत मुश्किल होता है, एक स्ट्रिंग बन जाती है। चेस्ट में वीजिंग होती है। रात के समय में इसका एग्रवेशन होता है। इसका म्यूकस येलो होता है और इसको आराम मिलता है लेटने से, या गर्म कमरे में उसको आराम मिलता है। कभी कभी उसको फील होता है कि मेरे गले में कोई बाल फंस गया है, जो जिससे कि उसका वो कफ इरिटेट, कफ को गले को इरिटेट कर रहा है। गले में होर्सनेस होती है, खराश होती है। और एक इसका सिम्टम होता है कि जो पेन होता है चेस्ट से शुरू होकर के बैक की तरफ जाता है। तो इस तरह के अगर आपको सिम्टम्स मिलते हैं तो कालीबाइक्रोम 30 दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में डाल करके आप ले लेंगे, 1 वीक तक तो उससे ये ठीक हो जाएगा। नंबर 7 मेडिसिन है कॉस्टिकम 30। इसके सिम्टम्स कैसे होते हैं? इसमें गले में बहुत ज़्यादा होर्सनेस हो जाती है। जो सिंगर्स होते हैं वो ओवर यूज़ हो जाता है उनका गले का, तो उसकी वजह से उनको गले में बहुत गला बंद हो जाता है, आवाज़ ठीक से नहीं आती है। ये इसमें लैरिंजाइटिस की वजह से हो सकता है। इसका कफ डीप, हार्ड और रैकिंग कफ होता है। ऐसा लगता है कि गले में म्यूकस अटक गया है और उसको वो बार बार बाहर निकालने की कोशिश करता है। कंटिन्यूसली वो कफ करता रहता है उसको बाहर निकालने के लिए, और वो ठंडा पानी पीना चाहता है। इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो ड्राई कोल्ड विंड में बढ़ते हैं और डैम्प वेदर में वो बेटर फील करता है। ये 7 मेडिसिन्स मोस्टली यूज़ होती हैं क्योंकि इनके सिम्टम्स बहुत मिलते हैं। अगर फिर भी आपको सिम्टम्स मैच नहीं कर रहे हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं अपना कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। अगर ये वीडियो मेरा आपको पसंद आता है तो आप लाइक का बटन दबा दीजिए। आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आप किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं और उसके ऊपर वीडियो बना दूंगी। थैंक यू वेरी मच।